क्या बात है ना भाई, छत पर से ना पता नहीं कौन दरवाजा पीट रहा है। अभी कुछ देर पहले पीटा गया। हम लोग क्या सोचे ना कि बाहर कोई पीट रहा होगा दूसरे के घर में, लेकिन ये अपने वाले घर में से आवाज आ रही है। इसमें से डंडा पकड़ो तो हम देख रहे हैं। मारू ना मारू ना। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। जैसा कि दोस्त आज हो गया 25 अगस्त 2026 और तो अभी सुबह के बजने वाले हैं 9। आज की ताजा खबर, आज सुबह सो के नहीं उठे थे, उससे पहले ही डांट सुन चुके थे। सोकर उठ नहीं पाए सुबह इसलिए डांट पड़ी है। पापा आए उठ बे करने बिगड़ गए थे। और भाई से देखो आते ही हमको यहाँ पे क्या लिखा है, ये चाची लोग बता रहे हैं, पता नहीं क्या है। अंडा बंडा। चाची का नाम है घर बंडा। ओ कपड़ा धुलने चाची, अम्मा लेटी है यहाँ पे, उनको बता रही हैं ये बंडा है। हम अपने जानते पहले कभी नहीं देखे। जानते हैं जैसे अरुई होता है उसको जानते हैं, अपने खेत में बोया जाता है। और सूरन होता है, पहले अम्मा बोलती थी जब अम्मा का पैर ठीक था ना तब अम्मा खेत में सूरन बोती, वो सब जानते हैं भाई। ये मार्केट से आया हुआ है, देखने में कुछ इस प्रकार से लग रहा है। चाची बता रही है बंडा है, बंडा इसकी सब्जी बनती है। जो खाए मन रहा है वो बनाओ। नाम ही इसका अजीब है, बंडा। आज तो विराज अन्ना भी है नहीं गए हैं स्कूल। सुबह मौसम भी एकदम खराब हो रखा है। चलो हम सुबह उठे थे लेकिन हम अपना वीडियो को पब्लिक करके फिर सो गए। देखे बाहर बारिश हो रही थी खतरनाक, इसलिए सो गए थे। तब से पापा आए उठ बे। और एक भाई साहब ये देखो सामने बैठे हुए हैं हमारे, ये दूसरे टोला से आ गए यहाँ पे एक दो बार आए। चाची रोटी डालकर परचा दी, अब यहाँ से जाता ही नहीं। सारा दिन सारी रात यहीं से बैठा रहेगा। देखो गड्ढा वगैरह कर दिया उस साइड खोद करके। पहले था ना जब शुरू में आ रहा था, हमको देख कर ना इसे भाग जाए, जैसे हम गेट से अंदर आने लगे ना तुरंत निकल कर भाग जाए। लेकिन अब इसके अंदर का डर खत्म हो गया। रहा बैठा रह दे अम्मा, कहे मरबू बैठा रह दे। जी जैसे आदमी लोग ढीठ हो जाते हैं। हाँ है मरबू अम्मा, बेजुबान जानवर है का मतलब बा। गूंगा है लागत तब ना भूखा अच्छा बोलत नहीं भुकवाई का कैसे आओ चलाओ आओ जा आओ आजा। वो डर की वजह से भाग गया बाहर। दूसरे टोला साहब ने एक वजह से शांत रहा था। गूंगा बना कुत्ता गूंगा होती नम्मा, गूंगा गोरू बच्चे सब गूंगा। के बच्चे गूंगी बैठे। अच्छा हाँ अंदाजा इतना बड़ा कभी का बा तो डॉक्टर को दिखाओ में ऐसा रहे और कबाड़ सब खराब। वो हमारी छोटी वाली बुआ की गैया है, फिर से आ गया। देख रहा ए बैठ गया। हम ना खावे अम्मा दे तू खाए डाला, हम ना खावे ना हम खावा ही मनसुबो खाए। हाँ तो फिर दे अम्मा दे खाए। बेसन फेंट के बनावा दोबारा। अम्मा उल्टा कहा रही, हम समझ न पावा उल्टा। हमरे दिमाग में अम्मी तो चिल्ला बनावत यह है, चिल्ला ना ये उल्टा यह है। हाँ एक तू खा ले अम्मा ओ अम्मा ये लो तुम्हारा उल्टा। मांगा का नहीं मां सड़की अब गिरा उठा के चला आवा। हमारे जवाना में बहुत बनाए खाए, बढ़िया है। तू खाया? हाँ हम खावा। हाँ अबे जाते हैं खाई खावत है। चला अरे ये लो आ जाओ कुछ ना खाई ले। ये क्या बात है ना भाई, छत पर से ना पता नहीं कौन दरवाजा पीट रहा है। अभी कुछ देर पहले पीटा गया। हम लोग क्या सोचे ना कि बाहर कोई पीट रहा होगा दूसरे के घर में, लेकिन ये अपने वाले घर में से आवाज आ रही है। इसमें से डंडा पकड़ो तो हम देख रहे हैं। डरे वाली बात नहीं है, बिल्ली होगी पंचा मार देगा। मारू ना यार, देखा बैठा है तो निकल साले। नहीं तो एक कुत्ता नीचे बैठा, एक यहाँ घर में आके बैठा। यही है कुत्तों लोगों को इतना छोड़ दे देते कि घर में घुस जाते हैं साले। चाची बंद की होंगी, चाची आई होंगी छत पे, अंदर रहा होगा कहीं बैठा थे के नीचे सोफा के नीचे, तभी यही पीटा था दरवाजा। हम लोग क्या सोच कि बाहर से कोई और मतलब किसी और के घर में दरवाजा पीटा जा रहा है। हम खूब जोर से चिल्लाए भी थे कि कौन है रे, लेकिन अभी पता चल रहा है कि भाई यहाँ पे देखा कि करंट मारी, ये दिमाग लगाया। ये कहाँ से है? बाहर से पंखा हुआ चलाए
पागल वाला हरकत कर जात तू सब। तार कटा हुआ है दरवाजे के पास में पूरा, देखो ऐसे तार फैला। ये देखो ये कनेक्शन गया है वहाँ बड़े पापा के पास में। बंद कर, बटन बंद करो पहले। ये बोर्ड निकल, हाथ ना लगाओ वहाँ पे, देखो बोर्ड निकल आ रहा है बाहर। खड़ीन का बोर्ड उखड़ गया भाई, देखो साइड से दिख रहा है। ये भाई ये देखो खुला तार है, बल्कि खुला तार है यहाँ पे। करंट नहीं, तार न लगाओ वाला, जब तक तार न चेंज करी ना लगोबे न करेगा। नया केबल करे ना, पुरानी केबल लगा दिए हैं। ये नवा है, कल आगा था देखा में ये देखो ये नया केबल है, देखो ये नया केबल है। पूरे तार में कटा हुआ है, पूरे तार में। एक न लगाओ बस, एक नहीं चलाई का है। क्या मोबाइल बंद करी ऐसे हाथे से? चाची घर में कुत्ते को बंद कर दे रही हैं। सब बंद हो जाएगा। यही कुत्ता बंद करे रही नम्मा घर में। हंसा नहीं तो क्या कर रहे हैं, तुम्हारा काम है ऐसे है, घर में कुत्ता बंद कर देती है। हाँ अरे मार रही है। अरे तो अम्मा का करी, हम लोग मतलब हमारे कुछ और शंका हो गया ना दोस्त की, भाई छत पर से आवाज आ रहा है, कौन है भाई कमरे में। हाँ मतलब कुछ भी हो सकता रहा छत पे, लेकिन कुत्ता निकला उसमें से, रूम में से। खाए ला हंसा ना ज्यादा, हमार मक्खी लागत है, खाई नहीं जल्दी से। तो खाया? हाँ हम खा चुका, घुसा ही ना तो कुत्ता के। इनका लोग ना जितना आराम देना उतने नुकसान कर। अब बताओ भाई, नीचे रहो तो चलो ठीक है, छत पे गया है भाई, वहाँ रूम में जाकर लेटा हुआ। जाके पहले मैं ढूंढना देखा, लैटिंग नहीं करे वाह हट टका। लोग सोना चांदी ढूंढ रहे, तो चाची अलग वाला सोना ढूंढ रहे, तो वो एक प्रकार के सोना रहेगा। लैटिंग कर दिया होगा तो सब करना पड़ेगा ना उसको। आ गया फिर से, आओ इधर आओ, इधर कहाँ गया है? सोफा लगा कब तो रे वहाँ दरे, यही वाला था, गया था छत पे। आओ इधर आओ, सुन पहले ले ले आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ पहले लगे आओ, आओ ले आओ, पास आओ, अले ले आओ, इधर इधर आओ, आओ आओ आओ, अले इधर आओ, आओ अंदर आओ, अंदर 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 आओ। हैं बताओ, तू नीचे नहीं रही, छत पे चढ़ जाते है। घर में इतना ज्यादा प्रचार दिए बाहरी कुत्ते लोगों को, छत पे चढ़ जा रहे हैं। हम सब परचाए। अरे तो कोई तो परचाया है। अभी जो सुबह कुत्ता बैठा था ना यहाँ पे, चाची परचाई है उसको, कहते हमने परचाया है। बोल रहा अम्मी पता है चाची घर में कुत्ता बंद कर दी वहाँ ऊपर वाले कमरा में। मजन कल गए रहे गेहूं वगैरह उसावे के लिए, उसाए चली आए, दरवाजा खुला रहा, फिर मजन बाद में गए दरवाजा बंद कर दी, ऊपर बीच में कुत्ता जाए घुस गया रहा वहीं में। कलेज बंद रहा, अब वहीं गए तो कोई दरवाजा पीटत रहा, ऐसा लगा तो गए तो वही निकला कुत्ता। अभी मम्मी सुबह से सभी लोगों को नाश्ता कराई बना बना करके, अब खाना बना रही हैं। अभी टाइम पता है कितना हो रहा है, दिन के 11 प्लस हो चुके हैं। बन गया है खाना, निकाला फिर खा ली। बारिश आ गई, बारिश आ गई। आज मम्मी बनाई है खाने में बोड़े की सब्जी है, चावल और रोटी। मम्मी जाती बाहर खाए, अभी अपने दुकान पे कोई नहीं है ना, पापा और बड़े भाई दोनों लोग चले गए मार्केट, तो घर से हम आ गए यहाँ पे। काफी भयानक बारिश आ गई, अपना डिना आवाज कर रहा है, कपाट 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 बोल रहा। खाना पीना तो हो गया और बारिश भी बंद हो गई, और अभी हम चल रहे हैं नहाने के लिए। कपड़ा उतारे नहीं, नहाने लगे। नाव है लिए अन्ना विराज दोनों लोग आ गए हैं स्कूल से। लो तुम राखी लेकर गई थी, किसको बांधी? मैम के पास जमा करी। मैम के पास जमा करी? तुमको बांधना चाहिए था ना अपनी क्लास में किसी को। तुमको बांध देती। तुम्हारी मैम लोग ना भिखारन है, अब ले जाकर उसको बेच लेंगी। तो नियम का है, अगर लड़का राखी ले गया है ना, सभी लोग एक एक ले जाते हैं, सभी बच्चों को बनवा देना चाहिए। कि बता रहे कि मैम जमा करवा ली, सब लड़कियां ले गई थी, ले ली। अब अगली बार से मत ले जाना, मैम लोग ले जाकर बेच लेंगी तुम्हारी। ले जाना, फिर ले जाकर क्लास में किसी को बांधना। बांधी किसी को? एक फालतू बांध देती है, तुमको बांधना चाहिए था ना क्लास में किसी को। बांधी क्लास में। हाँ यही करो, घर से उठा उठा ले जा करके मैम को दो। लड़के लोग को बांधवाई है क्लास में। भाई कौन सा नहीं, अगर बच्चे ले गए हैं राखी तो क्लास में जो लड़की उनको बनवाना चाहिए ना। अन्ना बता रही किसी को बनवाया ही नहीं। ओ अम्मा, हाँ तो बैठी रहे, बारिश आए अंदर गई दे भाई। बारिश अगर थोड़ा सा भी बंद हुआ ना, बोलेगी हमको ले चलो बाहर, तो वही आके बैठी हैं। अभी हम विराज हैं छत पे। पता है ये गया था कोचिंग,
कोचिंग गया था वापस चला आया। क्या लिए बंद किए रहे हैं? पता नहीं है, पापा के फोन में मैसेज आया होगा। आज कुछ काम ही नहीं, सारा दिन बारिश हुआ है, खेत में जाने के लायक नहीं। अरे पिल्लो आ गई सोकर। ये सो रही थी, आज कोचिंग भी नहीं पढ़ी। कोचिंग नहीं पढ़ी ना, जाओ भाई है ऊपर। तो गाइस अब हम करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पे इन, जो कि अभी शाम होने को भी आ चुका। तो चलो, आई होप आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना। अगर दोस्त आप लोग चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।